अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर नाज़िया होम्योपैथिक फिजिशियन। आज हम बात करेंगे बेस्ट 15 होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में जो कि बहुत अच्छा वर्क करती हैं और खांसी को फ़ौरन आराम दे देती हैं। अगर आप सिम्पटम्स को देखते हुए मेडिसिन लेंगे तो 1-2 दिन में आपको खांसी से मुस्तकिल आराम मिल जाएगा और उसकी रीज़न या कॉजेज़ वगैरह जो भी होंगे वो भी ठीक हो जाएँगे। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। होम्योपैथिक में खांसी के लिए, कफ के लिए बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन्स पाई जाती हैं, लेकिन इसको देना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो मैं इसको आपके लिए बहुत आसान बना दूँगी। मैं आपको सिर्फ़ एक सिम्पटम बताऊँगी और उसके बारे में एक मेडिसिन कॉजेज़ पर और या फिर मेन एक यूनिक सिम्पटम पर मेडिसिन बताऊँगी ताकि आपको आसानी हो। आपके जो सिम्पटम आपके साथ मैच करे, आपने सिर्फ़ वही मेडिसिन लेनी है। खांसी के हर दौरे पर अगर नक्सीर फूट जाए, नाक से खून आना शुरू हो जाए, अगर ये ऐसी सिम्पटम है आपके अंदर तो इंडिगो 30 आपके लिए मेडिसिन होगी। खांसी के बाद छींकें आएँ, अगर ऐसी सिम्पटम है तो हिपरसल 30 आपकी मेडिसिन है। इन्फ्लुएंज़ा के बाद मुसलसल खुश्क खांसी अगर आती रहे तो बेंज़ोइक एसिड 30 आपकी मेडिसिन बनेगी। हर मर्तबा ज़ुकाम के साथ खांसी और उसके साथ दमे किसी कैफियत हो जाए तो सेंगोनेरिया 30। खांसी के साथ अगर सीने और हलक में दर्द पैदा हो जाए तो एंटम क्रोडम 30 मेडिसिन दें। खांसी से अगर पेशाब निकल जाए तो पल्सटीला 30 दें। खांसी सिर्फ दिन के वक्त अगर आए तो मैंगनम 30 दें। खांसी सिर्फ रात को आए तो मर्क 30 आपकी मेडिसिन होगी। खांसी जिसमें आंसू भी निकल आए, पेशाब भी निकल जाए और आपकी बॉडी में हाथों पैरों या कहीं और दूर दराज दर्द हो तो कैप्सिकम 30 आपकी मेडिसिन है। खांसी से सर में ऐसा शदीद दर्द पैदा हो जिससे खोपड़ी फटने लगे, इस टाइप का दर्द हो कि आपका सर फट जाएगा तो नक्सवामी का 30 आपकी मेडिसिन है। रात को खांसी और दिन में अगर आपको मोशन लग जाए, दस्त वगैरह लग जाए तो पेट्रोलियम 30 आपकी मेडिसिन बनेगी। दिन के वक्त खांसी बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर जाए, रियोमैक्स 30 आप मेडिसिन ले सकते हैं। खुश्क पुरदर्द खांसी के साथ सर में भी दर्द हो, हरकत से ज़्यादती हो, एग्रावेशन हो जाए, प्यास बहुत शदीद हो, अगर ऐसी सिम्टम है, साथ कब्ज़ भी है तो ब्रायोनिया 30 आपकी मेडिसिन है। खांसी की वजह से आवाज़ बैठ जाए और ठंडा पानी पीने की ख्वाहिश हो तो फास्फोरस 30 आपकी मेडिसिन होगी। खांसी के साथ चिपकने वाली और तारदार अगर बलगम है, जैसे लेसें हों, तारें बन रही हों, तो फिर आपको काली बाइक्रोम लेनी चाहिए। खांसी के साथ मुसलसल मतली हो, मतलब नौजिया की कैफियत हो, उल्टी आने का दिल हो, सांस के साथ एक खास आवाज़ निकले, ज़ुबान बिल्कुल साफ़ हो तो इपिकाक 30 आपकी मेडिसिन है। छाती अगर खड़खड़ करे, खड़के बलगम निकालना मुश्किल हो, ज़ुबान पर सफ़ेद तय हो, खांसी और जमाइयाँ अदल बदल कर आएँ तो एंटीमोनियम टार्टरिकम 30 आपकी मेडिसिन है, एंटम टार्ट। रात के वक्त ड्राई कफ हो, खुश्क खांसी हो, उसके साथ सांस भी आपका दम घुटे, खांसते वक्त चेहरा सुर्ख हो जाए और सर बंद बंद महसूस हो, दर्द करे तो बेलाडोना 30 आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी। अगर आपकी सिम्टम्स बार बार चेंज हो रही हैं और अच्छी बेहतरीन मेडिसिन देने के बाद भी वो असर नहीं कर रही तो आपको ट्यूबरकुलिनियम 200 में बीच में 1-2 डोज लेनी चाहिए, तो आपकी मेडिसिन बहुत अच्छा ज़बरदस्त वर्क करना शुरू हो जाएंगी। अगर आपको खसरा हो गया था, उसके बाद आपको खांसी लग गई है और जा नहीं रही और आपको बलगमी रतूबत की वॉमिट हो रही है तो कार्बोविज 30 आप सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं। खांसते वक्त बच्चों की सांस उखड़ जाए, चेहरा नीला पड़ जाए, मुश्किल से सांस लें, बच्चे तेज़ तेज़ सांस लें, कोरेलियम 30 मेडिसिन बनेगी इसकी। खसरा या फिर नौबती बुखार, कोई भी इंटरमिटेंट फीवर के बाद अगर खांसी शुरू हो गई है तो यूपिटोरियम पर्फ 30 भी ज़बरदस्त मेडिसिन है। अगर आपकी हड्डियों में भी दर्द हो रहा है तो फिर आप ये मेडिसिन लें, आप ठीक हो जाएंगे। नज़लावी खांसी है और खांसते वक्त गैर इरादी तौर पे पेशाब निकल जाता है, छींकें भी साथ आ रही हैं। सिला
30 आपकी मेडिसिन बनेगी। अगर प्रेग्नेंट वुमेन को खांसी आ रही है तो वाइबर्नम 30 आप उनको दें तो उनकी खांसी ठीक हो जाएगी। बलगम खूब अगर सीने में खड़खड़ कर रही है और सुस्त खांसी आ रही है सुबह के वक्त और नहाने के बाद एग्रावेशन हो जाता है, मतलब बढ़ जाती है खांसी, तो सल्फर 200 की हफ्ते में एक बार डोज दें तो इससे खांसी ठीक हो जाएगी। ओके, खुदा हाफिज़। नेक्स्ट मिलेंगे किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। बाय बाय।